जी, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर अमीलुर रहमान चीमा है। बाय प्रोफेशन मैं कायरोप्रैक्टर और फिज़िकल थेरेपिस्ट हूँ। ये हमारी पेशेंट हैं। इनका तारुफ़ ऐसे है कि ये आर्मी की तरफ से नेशनल भी और आर्मी की तरफ से भी खेलती हैं टेबल टेनिस और एथलीट हैं। मेरे पास ये 2 हफ़्ते पहले आई थी। कॉक्सीडीनिया इनको डायनिया डायग्नोज़ था। तो उसके बाद मैंने मज़ीद असेसमेंट की इनकी, तो इनको स्कोलियोसिस भी डायग्नोज़ हुआ। वो मेरे पास अभी ये आज लेके नहीं आई अपने एक्सरे, नहीं तो वो भी आपको मैं शो कराता, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे पास नहीं है। तो उसके बाद ये हमारे पास कॉक्सीनिया का इन्होंने पहले ट्रीटमेंट लिया, तो 1 हफ्ते में शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह इनको हमने बेहतरीन कर दिया। तो बाकी रह गया था स्कोलियोसिस, वो आज इंशाल्लाह इसकी ट्रीटमेंट करेंगे और उसके बाद इनसे फिर मज़ीद पूछेंगे कि भाई आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा और थ्रू आउट ट्रीटमेंट आपने आपको कैसा फील हुआ, आपने कितनी आपकी पेन कम हुई, आप कितनी किस हद तक आपका जो है ना ट्रीटमेंट सक्सेसफुल रहा। तो वो बाकी हम इनसे रिव्यू भी लेंगे और बाकी इनसे फिर बाद में ट्रीटमेंट के बाद बात करते हैं।
इस साइड पे। थोड़ा बड़ा करेंगे, आगे आ जाए, आगे आ जाए। तीसरी दफे ने चीखने लग जाता है। हाँ, लेग सीधी रखें, ऑप्शन करें। हाँ गया माइक को। रिलैक्स, रिलैक्स, बैठे ना, बैठे लेटे लेटे लेटे। रिलैक्स, रिलैक्स, छोड़ना, रिलैक्स। उठ के बैठ जाए, आपको यहाँ बिल्कुल रिलैक्स, सेम ऐसे उसी जगह पे, यहाँ पे रखेंगे, यहाँ पे। दोनों हाथ यहाँ पे रखें, बॉडी रिलैक्स, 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 रिलैक्स। जैसे वो बैठे थे और रिलैक्स। जी हमने अब इनका ट्रीटमेंट लिया, पूरा सेशन किया इनका।
ठीक है, तो अब इनसे पूछते हैं कि थ्रू आउट इनका ट्रीटमेंट के ड्यूरेशन में इनके क्या-क्या इनको पहले पेन कैसे था और क्या-क्या था और कैसे-कैसे हुआ था, और प्रॉपर इनकी हिस्ट्री इनसे पूछते हैं, और इनसे अब पूछते हैं कि अब इनके ट्रीटमेंट के बाद किस हद तक ये क्योर हो चुके हैं और किस हद तक इनका पेन मैनेज हो चुका है, और पोस्चर इश्यूज़ जो इनको स्कोलियोसिस की वजह से थे वो कहाँ तक रिज़ॉल्व हो चुके हैं। तो अब हम इनसे पूछते हैं कि भई इनके रिव्यूज़ क्या हैं? अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सबा मुश्ताक है और मैं नेशनल टेबल टेनिस प्लेयर हूँ। और मुझे कुछ अर्ज से पहले स्टेज से गिरने की वजह से बैक पे चोट लग गई थी। तो मैंने डॉक्टर को चेकअप कराया तो मुझे कॉक्सीडाइनिया डायग्नोज हुआ और मैं उसकी ट्रीटमेंट ले रही थी, लेकिन मुझे कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ रहा था। तो फिर मुझे किसी ने इनसाइट सोल क्लिनिक के बारे में बताया, तो मैंने यहाँ पर विज़िट किया इनको। और यहाँ पे मुझे डॉक्टर अमील ने ट्रीटमेंट दिया, और इसके साथ साथ मुझे ये भी पता चला कि मुझे पोस्चर इशू भी है काफ़ी। तो क्योंकि खेलने की वजह से मुझे ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा आ रहा था, तो फिर मैंने इनको बताया, इन्होंने फिर मुझे उसका ट्रीटमेंट दिया। और पहले से मैंने 2 से 3 सेशंस के बाद ही मुझे बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ गया, और अब मेरा पेन जो है वो 90% तक ठीक हो चुका है।